हेलो एवरीवन, पंजाब सक्सेस मंत्रा दे यूट्यूब चैनल ते थोड़ा सारे दा बहुत बहुत स्वागत है। तो अज की क्लास दे विच भी असं कुछ इंपोर्टेंट एमसीक्यू डिस्कस करांगे क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड दे, जिहड़े थोड़े आने वाले एग्जाम जिवें कि पीपीएससी सीनियर असिस्टेंट कोऑपरेटिव इंस्पैक्टर प्री ट्रिपल एस बी क्लर्क बीडीओ का पेपर है या फिर एक्साइज इंस्पैक्टर का पेपर है, उन्होंने सारे लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे। ठीक है, तो वीडियो में सारे ने एंड तक देखना है और सारे क्वेश्चन जिहड़े ने ना तुसीं आप भी ट्राई करने की कोशिश करनी है। ठीक है, जिवें मैं कर रहा है ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਕਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਨਸਰ ਕਰਨੇ ਨੇ। ਅਸੀਂ ਲਾਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੇਖਾਂਗੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨੇ ਕੁਐਸਚਨ ਸਹੀ ਕੀਤੇ ਨੇ, ਕਿੰਨੇ ਗਲਤ ਕੀਤੇ ਨੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਬਾਕੀ ਹੁਣ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਸਾਡੀ ਇਹੀ ਰਹੇਗੀ ਕਿ ਇਹ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਸੈਸ਼ਨ ਹੈ ਅਸੀਂ ਸਵੇਰ ਦਾ ਟਾਈਮ ਰੱਖੀਏ ਤਾਂ ਕਿ ਕਲਾਸ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਲਾਈਵ ਲਈ ਜਾ ਸਕੇ ਔਰ ਲਾਈਵ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਇੰਟਰੈਕਟ ਕੀਤਾ ਜਾਏ, ਹੈ ਨਾ। ਤਾਂ ਨੈਕਸਟ ਵੀਕ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਇਹੀ ਪਲਾਨ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕਲਾਸਿਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਮਾਰਨਿੰਗ ਮਾਰਨਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਸ਼ਿਫਟ ਕਰ ਦਈਏ। ਤਾਂ ਚਲੋ ਅੱਜ ਦੀ ਕਲਾਸ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਟਾਈਮ ਟੇਬਲ ਡਿਸਕਸ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ। ਟਾਈਮ ਟੇਬਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਥੋੜੇ ਜਿਹੇ ਚੇਂਜਸ ਕਰਾਂਗੇ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਮੈਥ ਤੇ ਰੀਜ਼ਨਿੰਗ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕਲਾਸਿਸ ਹੋਣਗੀਆਂ ਉਹ ਅਸੀਂ 12 PM ਤੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਂਗੇ ਹੁਣ। ਠੀਕ ਹੈ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਡੇਲੀ ਬੇਸਿਸ ਤੇ ਹੋਣਗੀਆਂ, ਇੱਕ ਦਿਨ ਮੈਥ ਇੱਕ ਦਿਨ ਰੀਜ਼ਨਿੰਗ ਦੀ ਕਲਾਸ, ਦੁਪਹਿਰ ਨੂੰ 12 ਵਜੇ। ਉਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ 2 ਵਜੇ ਤੁਹਾਡੀ ਅਸੀਂ ਜੀਐਸ ਦੀ ਕਲਾਸਿਸ ਰੱਖਾਂਗੇ 6 ਦੇ 6 ਦਿਨ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜੀਐਸ ਦੇ ਬੇਸਿਕ ਬੇਸਿਕ ਕਨਸੈਪਟ ਵੀ ਅਸੀਂ ਕਰਾਂਗੇ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ। ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਹੁਣ ਆਪਣਾ ਸੀਐਮ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕੁਝ 700 ਵੈਕੈਂਸੀ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਪਟਵਾਰੀ ਦੀਆਂ, ਤਾਂ ਪਟਵਾਰੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕੋਰਸ ਹੈ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ YouTube ਤੇ ਕਰਵਾਵਾਂਗੇ ਔਰ ਸਾਰਾ ਦਾ ਸਾਰਾ ਖਤਮ ਕਰਵਾਵਾਂਗੇ, ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਕੋਆਪਰੇਟਿਵ ਇੰਸਪੈਕਟਰ ਦਾ ਖਤਮ ਕਰਾਇਆ ਸੀਗਾ। ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਬਾਕੀ ਇਹ ਸਾਡਾ ਸ਼ਡਿਊਲ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਵੀਕ ਲਈ, ਤਾਂ ਪੂਰਾ ਅਸੀਂ ਫੋਲੋ ਕਰਾਂਗੇ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰੇ ਦੇ ਸਾਰੇ MCQs ਨੇ, ਜਿਵੇਂ ਡੇਲੀ MCQs ਦੀ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਨੇ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਸਾਡੇ ਕਰੰਟ ਅਫੇਅਰ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਔਰ ਮੇਨਸ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਸਾਡੇ ਕਰੰਟ ਅਫੇਅਰਸ ਨੇ, ਜਿਵੇਂ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ PCS ਦੀ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਸਾਡੇ ਡੇਲੀ ਕਰੰਟ ਅਫੇਅਰ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਵਗੈਰਾ ਜਾਂ ਐਨਾਲਿਸਿਸ ਵਗੈਰਾ ਉਹ ਸਾਰਾ ਸਾਡਾ ਚੈਨਲ ਤੇ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਤਾਂ ਅੱਜ ਦੀ ਕਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ MCQ ਡਿਸਕਸ ਕਰਾਂਗੇ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਵੱਧ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਆਨਸਰ ਕਰਨੇ ਨੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਜੋ ਜੋ ਕੁਐਸਚਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਉਂਦੇ ਹੋਣਗੇ ਤੁਸੀਂ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਆਨਸਰ ਵੀ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਤਾਂ ਜਿਵੇਂ ਆ ਰਿਹਾ ਜੀ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾ ਕੁਐਸਚਨ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਦਾ ਸਮ ਆਫ ਦਾ ਅਮਾਉਂਟ ਆਫ Z ਆਫ ਰੁਪੀਸ Z ਡਿਸਟ੍ਰੀਬਿਊਟਿਡ ਅਮੰਗ 4 ਪੀਪਲ X B E ਐਂਡ K X B E ਐਂਡ K, ਇਹ 4 ਪਰਸਨ ਨੇ ਜਿਵੇਂ ABCD ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਹੁਣ X B E K ਹੋ ਗਏ ਮੰਨ ਲਓ। ਠੀਕ ਹੈ, ਫਿਰ ਉਹਨੇ ਕੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਦ ਰੇਸ਼ੋ ਆਫ ਦਾ ਅਮਾਉਂਟ ਰਿਸੀਵਡ ਬਾਈ X ਟੂ B ਇਜ਼ 2:3, X ਤੇ B ਦਾ ਰੇਸ਼ੋ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਜੀ ਸਾਨੂੰ 2:3, ਮਤਲਬ ਇਸ ਰੇਸ਼ੋ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਪੈਸੇ ਵੰਡੇ ਨੇ X ਤੇ B ਨਾਲ। ਠੀਕ ਹੈ, ਉਸ ਬਾਅਦ ਉਹਨੇ ਕੀ ਕਿਹਾ ਬਾਈ ਕਿ B ਟੂ E ਇਜ਼ 2:1, B ਟੂ E ਦਾ ਰੇਸ਼ੋ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਗਿਵਨ ਹੈ ਜੀ, ਕਿੰਨਾ ਹੈ 2:1 ਹੈ। ਅਗਲੀ ਲਾਈਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨੇ ਕੀ ਬੋਲਤਾ, ਐਂਡ K ਰਿਸੀਵਡ 120% ਮੋਰ ਦੈਨ 120% ਆਫ ਦੀ ਟੋਟਲ ਅਮਾਉਂਟ ਰਿਸੀਵਡ ਬਾਈ B, ਕਿ K ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ ਉਹ 120% ਅਮਾਉਂਟ ਰਿਸੀਵਡ ਕਰਦਾ ਹੈ ਐਸ ਕੰਪੇਅਰ ਟੂ B। 120% ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਜੀ, 120/100, ਯਾਨੀ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਕੀ ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ, 6:5, 6/5 ਕਹਿ ਲਓ ਜਾਂ ਫਿਰ 6:5 ਕਹਿ ਲਓ, ਸਿੰਪਲ ਜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਜੀ। ਹੁਣ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਡਾ ਕੰਮ ਕੀ ਹੈ ਬੇਟਾ, ਇਹ ਰੇਸ਼ੋਸ ਨੂੰ ਕੰਬਾਈਨ ਕਰਨਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਿਨਾਂ ਕੰਬਾਈਨ ਕੀਤੇ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਬਣਨੀ ਹੈਗੀ, ਹੈ ਨਾ। ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਕੰਬਾਈਨ ਕਰਾਂਗੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਕੰਬਾਈਨ ਕਿਵੇਂ ਕਰਾਂਗੇ ਬੇਟਾ, ਦੇਖੋ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੰਬਾਈਨ ਕਰਨ ਲਈ ਗੁਣਾ 2 × 3 ਕਰ ਲਓ, ਤਾਂ ਐਕਸ ਬੀ ਤੇ ਈ ਦਾ ਰੇਸ਼ੋ ਕੀ ਬਣ ਜੂ ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ, 4:6:3, ਇਹ ਹੋ ਗਿਆ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਕੇ ਤੇ ਬੀ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਕੰਬਾਈਨ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਇਹ ਵੀ ਇੱਧਰ ਹੀ ਆ ਜਾਣਗੇ। ਹੁਣ ਬੀ ਇੱਥੇ 6 ਹੈ, ਬੀ ਇੱਥੇ 5 ਹੈ, ਤਾਂ ਸੇਮ ਕਰਨ ਲਈ ਬੇਟਾ ਇੱਧਰ ×5 ਕਰ ਲਓ, ਇੱਧਰ ×6 ਕਰ ਲਓ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਹੋ ਗਿਆ ਨਾ ਬਰਾਬਰ, ਇੱਥੇ ਵੀ ਤੇ ਇੱਥੇ 5 ਨਾਲ ਗੁਣਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਇੱਥੇ 6 ਨਾਲ ਗੁਣਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਤਾਂ ਜਿਹੜੀ ਇਜੈਕਟ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਰੇਸ਼ੋ ਬਣੂਗੀ ਐਕਸ ਬੀ ਈ ਔਰ ਜੀ ਦੀ, ਉਹ ਈ ਔਰ ਕੇ ਦੀ ਸੋਰੀ, ਉਹ ਕੀ ਆ ਜਾਏਗੀ ਬੇਟਾ, 5 ਨਾਲ ਗੁਣਾ ਕੀਤਾ ਪੂਰੀ ਰੇਸ਼ੋ ਨੂੰ, ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਆ ਜਾਏਗਾ ਜੀ 20, ਹੈ ਨਾ। ਬੀ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਕੀ ਆ ਜਾਏਗਾ 30, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਈ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਕੀ ਆ ਜਾਏਗਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ 15, ਔਰ ਕੇ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਕੀ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਜੀ 36। ਠੀਕ ਹੈ, ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਬੋਲਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਬਈ ਜਿਹੜਾ ਦ ਡਿਫਰੈਂਸ ਬਿਟਵੀਨ ਦ ਅਮਾਉਂਟ ਰਿਸੀਵਡ ਬਾਈ ਕੇ ਐਂਡ ਈ ਇਜ਼ 1890, ਤਾਂ ਈ ਤੇ ਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਡਿਫਰੈਂਸ ਹੈਗਾ ਨਾ, ਜੋ ਕਿ ਕਿੰਨਾ ਇੱਥੇ ਆ ਰਿਹਾ, ਇੱਥੇ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਵੇਖੋਗੇ ਤਾਂ ਡਿਫਰੈਂਸ ਕਿੰਨਾ ਆ ਰਿਹਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ, ਮਾਈਨਸ ਕਰਕੇ ਵੇਖੋ 21 ਦਾ ਰਹੂਗਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਔਰ ਇਹੀ ਡਿਫਰੈਂਸ ਜਿਹੜਾ ਵੈਲਿਊ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨਾ, 1890, ਯਾਨੀ ਕਿ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਬਾਈ 9 ਕਰਕੇ ਆਏਗਾ ਆਨਸਰ। ਠੀਕ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਹੋਇਆ ਜ਼ੈਡ ਕਿੰਨਾ ਹੋਏਗਾ, ਤਾਂ ਜ਼ੈਡ ਕੀ ਸੀਗਾ ਬੇਟਾ, ਜ਼ੈਡ ਸੀਗਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਟੋਟਲ ਨੰਬਰ ਆਫ ਅਮਾਊਂਟ, ਟੋਟਲ ਅਮਾਊਂਟ ਹੈ ਜਿਹੜੀ, ਯਾਨੀ ਕਿ 20 ਪਲੱਸ 3 30 50 50 ਪਲੱਸ 15 65 65 ਪਲੱਸ 36 ਕਿੰਨਾ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ, 101। ਠੀਕ ਹੈ, 101, ਸਾਨੂੰ 101 ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਪੁੱਛੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਤਾਂ ਬੇਟਾ ਕੀ ਕਰਾਂਗੇ, ×90 ਕਰ ਦਾਂਗੇ, ਇਹ ਸਾਡਾ ਆਨਸਰ ਹੈ ਜੀ। ਇਹ ਸਾਡਾ ਕੀ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਸਾਡਾ ਇੱਥੋਂ ਆਨਸਰ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਪਹਿਲਾ ਕੁਐਸਚਨ ਆਈ ਹੋਪ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝ ਆ ਗਿਆ ਹੋਵੇਗਾ, ਸਿੰਪਲ ਅਸੀਂ ਰੇਸ਼ੋ ਬਣਾਈ, ਫਿਰ ਡਿਫਰੈਂਸ ਦੇਖੋ 21 ਦਾ ਆ ਰਿਹਾ, 21 ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਕਿੰਨੀ ਹੈ 1890, ਤਾਂ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਬਾਈ 90 ਕਰਕੇ ਆਊਗਾ। ਜ਼ੈਡ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਪੁੱਛੀ ਹੈ, ਜ਼ੈਡ ਕੀ ਹੈ ਜੀ, ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਟੋਟਲ ਹੈ ਜੀ, ਤਾਂ 20 ਤੇ 30 50, 50 ਤੇ 15 65,
पैंठ से पैंती कि होंगे 100 होंगे पर 36 है तो 101 हो जाएगा, तो 101 की वैल्यू कि आ जाएगी साढ़े को 90-90 हो जाएगी, किनी हो जाएगी 90-90 हो जाएगी। समझ गए ना गल, औखा तो नहीं है, पहला क्वेश्चन क्लियर है। चलो अगले सवाल वाल करते हैं। अगला सवाल की कहता सानू कि अ वेसल हैज 75 लीटर ऑफ मिक्सचर ऑफ मिल्क एंड वाटर इन द रेशो ऑफ 3:2, कि भाई साढ़े को 75 लीटर का एक मिक्सचर है कि मिल्क के वाटर का, जिदे मिल्क के वाटर किन्ना जी 3:2 है। अगे उन्हें की कहता 15 लीटर मिक्सचर आउट टेकन आउट, मतलब 15 लीटर मिक्सचर कट कट करता, ठीक है, एंड 18 लीटर ऑफ वाटर इज एडेड, और 18 लीटर वाटर में एड करता। थानू पूछा होया कि दसो रेशो मिल्क वाटर ते मिल्क का की रहूगा नवे मिक्सचर दे विच, ये अगर असी सारा काम कर लिए तो रेशो की रहूगा। हुण देखो अजिहे काफ़ी क्वेश्चन होंगे ने जिदे विच काफ़ी स्टूडेंट नू डाउट होएगा, मे भी हो सकता कि थानू भी डाउट होवे, पर थानू घबराने की कदे भी लोड़ नहीं है बेटा। जब भी इदा दा क्वेश्चन आए ना इदा करो, पहला क्वांटिटी कट लो, क्वांटिटीज कट लो। देखो क्वांटिटीज किवें निकलणगियां कि टोटल 5 वैल्यू दे विच 75 गुणा 15 नाल करांगे, इधर भी गुणा 15 कर लो, इधर भी गुणा 15 कर लो, मतलब पहला मिल्क कितना सीगा 45 लीटर और वाटर कितना सीगा 30 लीटर, इन्ना कर लिया। फिर की कहता कि 15 लीटर मिक्सचर कढ़िया, हुण जदों मिक्सचर निकलेगा तो मिल्क भी निकलूगा वाटर भी निकलूगा, ये तो सानू पता ही है। चलो कोई गल नहीं, पता तो पता, बट ये जो 15 लीटर मिक्सचर निकलिया किन्नियां विचों निकलिया 75 विचों, कढ़ांगे किवें? देखो जी 15 लीटर मिक्सचर 75 विचों निकलिया, यानी कि 1/5 निकल गया जी, 1/5 मिक्सचर निकलिया। तो 1/5 अगर मान लो मिक्सचर निकलूगा तो वह 1/5 हिस्सा वोटर मिल्क भी निकलेगा, 1/5 हिस्सा वोटर का भी निकलेगा, ठीक है। हुण 1/5 अगर तुम वेखोगे मिल्क का तो कि बनेगा साढ़े को 9, तो मतलब 9 निकलेगा साढ़े को इतने मिल्क और 6 निकलेगा साढ़े को इतने वोटर, हो गया टोटल 15 लीटर मिक्सचर, ठीक है। और जो मिक्सचर कढ़ोगे तो मिल्क तो वोटर भी निकलेगा किस रेशो के 3:2 के, देखो 3:2 निकल रहा, तो तुम ये 9 लीटर माइनस कर लो कि हो गया 36, ये 6 माइनस कर लो कि हो गया 24, है ना। हूँ अगे उन्हें की किया सीगा कि 18 लीटर वोटर ऐड करना, कर दो ऐड 18 लीटर वोटर ऐड करना, हो गया ऐड कि हो गया 42, इधर हो गया 36, 6 का टेबल सू सारे आंदा है, आंसर कि आ जाएगा 7:6, आंसर कि आ जाएगा जी साढ़े को 7:6। ये हो गया जी साडा सैकेंड क्वेश्चन, इदा के क्वेश्चन काफ़ी देखने मिलेंगे थोड़ा पंजाब के पेपर के, ठीक है ना, पूरा बैलेंसड पेपर लैके आया मैं थोड़े लिए। नेक्स्ट की क्या होया कि भाई लास्ट ईयर द इनकम ऑफ रश्मि वॉज 28.47% लैस दैन तनु, रश्मीज इनकम वॉज इंक्रीज बाय 33.33% एंड तनुज इनकम वॉज इंक्रीज बाय 20%, दैन द सम ऑफ देयर इनकम इंक्रीज बाय 11.3 लाख, फाइंड द न्यू इनकम ऑफ रश्मि, दसो रश्मि की नवी इनकम की होएगी, कहने का भाव अर्थ है। सब तो पहले दो तीन चीज़ें पता होनी चाहिए, पहला तो यह 28.47% की है, तो बेटा होंगे जी 2/7, पता किमें आया, आया किमें 14 2/7% का पता होएगा विच इज इक्वल टू 1/7, बट इतने कि 28.47 यानी कि डबल, तो 1/7 का डबल भी कि हो जाएगा 2/7 हो जाएगा, ठीक है। उस तरीके 33.33% कि होंगे जी 1/3, आ कि होंगे 1/3, 20% कि होंगे जी 1/5, फ्रैक्शन याद होनी चाहिए तो ही क्वेश्चन निकलेंगे इदा के, नहीं तो निकलते जाएंगे लेकिन कैलकुलेटिव होंगे बहुत ज्यादा। तो पहला क्वेश्चन की है, पहली लाइन लास्ट ईयर इनकम ऑफ रश्मि रश्मि इज 28.47 लैस दैन तनु, तो रश्मि की इनकम बेटा तनु नालों 28.47 यानी कि 2/7 की है घट है, ठीक है। तो जेकर 2/7 यह घट है तो कितनी होएगी 5/7, कितनी हो जाएगी जी 5/7 हो जाएगी, समझ गए होने गल, ठीक है। उस तो बाद उन्हें की कहता कि रश्मिज इनकम वॉज इंक्रीज बाय 33.13%, हूँ बेटा थोड़ी जी दिक्कत है इतने, ठीक है, दिक्कत पता की है कि हूँ जो तुम 33.13% करोगे ना तो आंसर पॉइंटा च आ जाएगा, आंसर आ जाएगा पॉइंटा च, ठीक है। बट तुम्हें यह पता होना चाहिए कि 33 1/3 की होंगे 1/3, 20% की होंगे 1/5, तो मैनू की करना पेगा इस रेशो को थोड़ा जहा चेंज करना, किमें चेंज करना है कि आंसर पॉइंटा के ना आए, हालांकि अगर तुम सीधा करोगे तो भी पॉइंटा के आऊगा बट आंसर सही आऊगा, बट अगर तुम कैलकुलेशन तो बचना चाहते हो ना तो इदा करो ये 3 है 5 है तो 5 3 कि हो गया 15, तुम दोनों पास 15 15 ना गुणा कर लो एक बार, क्योंकि रेशो में कोई फर्क नहीं पैना, रेशो में नहीं कोई भी फर्क पैना अगर दोनों पास मल्टीप्लाई कर रहे हो, तो 75:105 हो गया। हूँ कदे भी पॉइंट के आंसर नहीं आऊगा क्योंकि जो तो 3 डिवाइड करना जो 5, जिमें देखो की लिखा हुआ है
कि रश्मि की एज जी इंक्रीज हुई है 33 1/3% यानी कि 1/3, तो 1/3 इंक्रीज होएगी तो कितनी हो जाएगी 4/3, तो 4/3 देखोगे तो 25 75 25 जो कि 100 कि हो गया 100 पॉइंट नहीं ना ये बिल्कुल भी ठीक है, ये न्यू है न्यू इनकम आ गई ठीक है। उस तरीके ना तन्नू की गल करिए इनकम जी इंक्रीज हुई है 20%, 20% की होंगे 1/5 इंक्रीज होगा तो 6/5 देखो हो रहा डिवाइड 21 5 105 21 6 126 देखो जी कितनी वधिया गल है ये देखो ठीक है। हुण सानू की पूछा होया है कि द सम ऑफ देयर इंक्रीज इनकम इज 11.3, तो बेटा इंक्रीज कितनी हुई है इत्थे 25, इत्थे इंक्रीज कितनी हो रही है जी 21, तो इसका जो सम आ रहा 46 विच इज इक्वल टू 11.3 लैख। 11.3 लैख सानू की पूछा होया है फाइंड द न्यू इनकम ऑफ रश्मि, मतलब 100 की वैल्यू पूछी हुई है तो 11.3 by 46 divided by 100 भी समझ आ गया होगा बड़े वधिया तरीके नाल, सिंपलेस्ट भी है कोई पॉइंट नहीं दिखूगा लास्ट के तो चलो आने ही है वो तो है ही है फिक्स है वो तो, बट पहला स्टार्टिंग कैलकुलेशन के कोई दिक्कत नहीं आऊगी इस चीज़ की फुल गरंटी है, इस तरीके ही करना असं ठीक है। नैक्सट क्वेश्चन देखो जी, हूँ नैक्सट क्वेश्चन के कह रहा सूँ वह कि द सम ऑफ द टू नंबर इज 650, इफ द बिगर नंबर इज डिक्रीज बाय 4% एंड द स्मॉलर नंबर इज इंक्रीज बाय 12% दैन द नंबर ऑबटेन्ड आर इक्वल। हाँ जी बहुत अच्छा क्वेश्चन है जी, ये भी सूँ पूछा हुआ है लार्जर नंबर कहड़ा है, तुम भी अपना दिमाग लगाओ वीडियो में पोज करो तो और आंसर दो पहला ठीक है, आंसर करो पहला जरूर ठीक है। तो करना किवें देखो दो नंबर का सम हैगा जी, मतलब एक नंबर ए है एक बी है, सम हैगा जी 650 रुपये पहली लाइन, दूसरा उन्हें की कहता कि द बिगर नंबर इज डिक्रीज बाय 4% ऑफ वड्डे नंबर नूं असीं 4% घटाता, मान लो वड्डा नंबर कितना है ए है, ए मान लो वड्डा नंबर है ठीक है, उन्होंने जेकर तुसी 4% घटाओगे तो देखो हर एक चीज अपने आप च 100% होंदी है, हर एक चीज अपने आप च की होंदी है 100%, अगर तुसी 4% घटा दोगे तो कितनी बचेगी 96%, मतलब पहला नंबर जिहड़ा अगर 4% घट जाए तो कितना हो जाएगा 96%। उस तरीके अगर मैं दूसरे नंबर की गल करा तो समोलर नंबर वधाता असी 12%, तो समोलर नंबर जो 12% वधेगा तो कितना हो जाएगा जी अपने आप च 100% है ना, तो जो 12% वध जाएगा तो कितना हो जाएगा 112%, 112% कितना 20 का, यह छोटा नंबर हो गया ठीक है। उन्हें की किया क्वेश्चन ने कि जो वड्डा नंबर 4% घटा दो ते छोटा नंबर 12% वधा दो ते दोनों बराबर हो जाएंगे, दोनों की हो जाएंगे बराबर, तो बेटा सानू पता है कि जब भी कदे दो वैल्यूज बराबर होंदिया ने तो रेशो हमेशा उन्होंने की होंगे रेसीप्रोकल, रेशो हमेशा की होगा रेसीप्रोकल होगा। तो चलो लगाओ फोर कंसैप्ट हूँ इतने कि 24 × 4 28 × 4 हजे भी कैंसल हो सकता 4 नाल, अगर तुम ध्यान ना वेखो वैसे 16 नाल ही कट सकता सीगा 16 × 6 = 96 16 × 7 = 112, तो जिहड़े नंबर ने उन्हां दा रेशो कितना आ गया 7:6, तो टोटल सम सानू दिता सीगा 650 है ना विच इज इक्वल टू 13 6 + 7 + 6 13, 13 की वैल्यू कितनी दी हुई है 650 तो गुणा 50 कर लो, सानू पुछा हुआ लार्जर नंबर कितना है तो गुणा 50 करांगे बेटा आंसर कितना आ जाएगा 350, आंसर कितना आ जाएगा साडा इहदा 350, तो यही सारे क्वेश्चन का की होगा आंसर होगा, तो आई होप थानू ये चीज़ समझ आ गई होगी ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन वाल चलते हैं जी, नेक्स्ट क्वेश्चन वेखो तुहाडी स्क्रीन के उत्ते है, इहदे विच की लिखा होया है कि प्रभात टुक अ सर्टेन अमाउंट एज ए लोन फ्रॉम बैंक एट द रेट ऑफ 8% पर एनम एंड गेव सेम अमाउंट टू आशीष अ लोन एट द रेट ऑफ 12% पर एनम ठीक है एट एस आई, इफ एट द एंड ऑफ 12 ईयर्स He made a profit of 320 in the deal. What was the original amount? कि दोस्तों original amount जड़ी है वो कितनी होगी? I hope question देखो clear हो गया होना सारे अनु कि क्या उन्हें कि भी प्रभात है loan ले आया उन्हें bank तो, मतलब पहला आए bank तो पैसे ए गए जी प्रभात को, पर bank charge कर रहे हैं जी 8%, पर बात की करता है समझदार है इन्हें की किता यही पैसे देते आशीष नु, यही पैसे इन्हें आशीष नु देते 12% ते ठीक है। फिर अगे उन्हें की किया कि 12 साल बाद ये टोटल जी डील हैगी है ना ये 12 साल की है और 12 साल के 320 रुपए का प्रॉफिट होया, मतलब इतने प्रॉफिट हो रहा 320 रुपए का, सानू पूछा होया कि दसो
ओरिजिनल अमाउंट कितनी है, सानू सम डिपॉजिट पूछा होया है, यानी कि प्रिंसिपल पूछा होया है। ठीक है, हुण एक चीज समझो बेटा, हर साल 8% ब्याज पर बात नू देना पेगा बैंक नू, बट ओनू आशीष तो ब्याज कितना मिल रहा है 12%, तो हर साल जिहड़ा उहदा प्रॉफिट होएगा, प्रॉफिट तो उही है ना जिहड़ा ब्याज नू एक्स्ट्रा मिल रहा है, विच इज इक्वल टू 4%, विच इज इक्वल टू 4%, तो यही 4% जिहड़ा है बेटा वह किहदे बराबर है 320 रुपए के, यही 4% ब्याज जिहड़ा है जिहड़ा इंट्रस्ट नू एक्स्ट्रा मिल रहा है ना एक साल दे विच, वह किहदे बराबर है 320 दे, बट ये 320 एक साल का नहीं है 12 साल का है। ठीक है, ही मेड अ प्रॉफिट ऑफ 320 रुपीज इन द डील, तो टोटल 12 साल थे, तो मतलब एक साल च अगर 12 एक साल च अगर 4% ब्याज एक्स्ट्रा मिलता है तो 12 साल च कितना मिलेगा 48%, तो यह 48% की वैल्यू 320 होगी, तो इतने 1% कितना आ जाएगा जी 320/48, और 100% कढ़ने लई 100% क्यों कढ़ना है, क्योंकि 100% होंगे हमेशा प्रिंसिपल वैल्यू, तो 100% कढ़ने लई गुणा, ठीक है, तो 16 × 2 = 32 हो गया, 16 × 3 हो गया जी 48, तो 2000/3 कितना होंगे 667 रुपया अप्रोक्सीमेटली, वैसे तो 666.66 होएगा, तो मैं 667 लिख लिया। ठीक है, तो यह होगा इस क्वेश्चन का आंसर। आई होप आ वाला क्वेश्चन भी थानू सारे वधिया तरीके समझ आ गया होगा। ठीक है, नैक्सट क्वेश्चन देखो जी, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान देखना, कहता वट इज द यूनिट डिजिट इन द प्रोडक्ट ऑफ 771 × 663 × 665। हालांकि मैं इदा का क्वेश्चन चाहता नहीं पाना, बट मैं चाहना कि इदा के क्वेश्चन तुम्हें पता होने चाहिए ने, अज की क्लास च बेसिक क्वेश्चन है, कल की क्लास के मतलब नैक्सट जी क्लास होएगी वो मैं यूनिट डिजिट का औखा क्वेश्चन करवाऊंगा, प्रिपेयर करके आना सारे ने। ठीक है, तो मैं जबान दे रहा मतलब औखा क्वेश्चन ही होगा, सारे ने यूनिट डिजिट एक बार प्रिपेयर कर लेना वधिया तरीके। ठीक है, तो बई यूनिट डिजिट किवें निकलता है जी, कि यूनिट में ही मल्टीप्लाई करो सीधा, 5 × 3 × 3 × 1। ठीक है, तो 5 × 3 = 15, 15 × 1 = 15, आंसर कितना होगा 5 आऊगा। ठीक है, और पर मैं ये थोड़ा एक होमवर्क भी देना चाहूँगा कि मान लो साढ़े को नंबर आ जाए कि 337 की पावर हैगी है जी 875 × 842 की पावर हैगी है जी 321 + 66 की पावर हैगी है जी 172, तुम्हें दसना है यूनिट प्लेस की होएगी, ये थोड़ा होमवर्क बेटा, पहला होमवर्क अज की क्लास का, कमेंट सैक्शन के आंसर करना सारे ने। मैं तो सिंपल जहा क्वेश्चन करवा के साइड पर हो गया, बट थानू सिंपल क्वेश्चन नहीं देना, मैं ये आंसर दसना सारे ने कमेंट सैक्शन के, और मैं दसो थोड़ी तैयारी किमें चल रही है, थोड़े आंसर डिसाइड करेंगे कि थोड़ी तैयारी कितना की चल रही है। ठीक है, चलो नैक्सट क्वेश्चन वेखो जी, हूँ नैक्सट क्वेश्चन बड़ा अच्छा क्वेश्चन है जी, इदा के क्वेश्चन थोड़ा PPSC के पेपर से देखने मिल सकते हैं, क्योंकि यही सेम पैटर्न जोड़ा है वो UPSC भी फॉलो करता है, इस करके PPSC भी इदा के क्वेश्चन थोड़ा जरूर दूगा। ठीक है, की लिखा हुआ उसने कि A and B are 2 positive integers, odd positive integer, by which the following integers is A raised to power 4 - B raised to power 4 always divisible। कि मान लो ए ते बी अगर साढ़े कोलो ओड पॉजिटिव इंटीजर ने, तो ए दी पावर 4 - B दी पावर 4 हमेशा किस नंबर ना डिवाइड होएगी, ये साड़ी ऑप्शनस ने। ठीक है, तो कदे भी इदा का क्वेश्चन आ जाए बेटा, कभी भी इदा का क्वेश्चन आ जाए, तुसी की करना, इदा ए है ना, सानू की कहा गया है कि 2 positive ओड नंबर है, ओड नंबर है जी, तुसी ओड नंबर चक लो कोई भी, तुसी 5 इनू अज्यूम कर लो, 3 इनू अज्यूम कर लो, आसान हो जाएगा ना, छोटा नंबर हो जाएगा। ठीक है, तो 5 की पावर 4 - 3 की पावर 4 ये हो जाएगा जी 625, ये हो जाएगा जी 81, माइनस कर दोगे अगर तुसी तो कि बनेगा साढ़े को 544। हूँ 544 की जेकर मैं गल करा तो क्या ये 3 का मल्टीपल है, अब देखो 3 का मल्टीपल चैक किवें करते होंगे, सम ऑफ डिजिट्स मस्ट बी मल्टीपल ऑफ 3, तो 4 × 4 = 8, 8 × 5 = 13, तो 13 अगर 3 नाल डिवाइड नहीं हो रहा तो पूरा नंबर भी 3 नाल डिवाइड नहीं होएगा, मतलब 3 तो साडा आंसर जिहड़ा है वह नहीं आएगा, 3 साडा आंसर जिहड़ा वह नहीं आएगा, समझ गए ना गल नू। बट एक चीज़ होर समझनी है तुसी सारिया ने, अगर 3 इस दा मल्टीपल नहीं है तो 6 भी नहीं हो सकता, 12 भी नहीं हो सकता, क्योंकि 6 का भी की रूल हुंदा डिविजिबिलिटी, कि बई ईवन नंबर हैविंग सम ऑफ डिजिट्स 3, 12 का की हुंदा लास्ट 2 डिजिट डिविजिबल बाय 4 एंड सम ऑफ डिजिट डिविजिबल बाय 3, तो 3 नाल तो डिवाइड हो ही नहीं रहा, था एक ही ऑप्शन बचता है बेटा 8, और 8 इस क्वेश्चन का की होएगा आंसर होएगा, और वैसे भी तुसे अगर 8 नाल डिवाइड करके देख लो, अगर तुहानू नहीं भी पता तो एक एक करके डिवाइड करके देख लो, 8 × 6 = 48, तो 6 बचिया 64, 8 × 8 = 64,
हो रहा पूरा डिवाइड, तो ये हो गया साडा आंसर। तो इदा के क्वेश्चन थानू पीपीएससी लैवल के एग्जाम देखने मिल सकते हैं, जाने की अगर असं गल करिए कोऑपरेटिव इंस्पैक्टर, ठीक है, या फिर अपना सीनियर असिस्टेंट, ये दोनों के आ सकते हैं। मतलब बाकी पीपीएससी के नहीं आएंगे, उन्होंने तो वैल्यूज वगैरह ही आदि ने ज्यादातर, बट ए बी वाला जो कंसैप्ट है ना ये थोड़ा पीपीएससी वाले पेपर च आ सकता है। ठीक है, हुण दो होर क्वेश्चन दे रहे हैं होमवर्क। पहला क्वेश्चन तुहाडी स्क्रीन के उत्ते है, इसका आंसर तुसी कमेंट सैक्शन च सारिया ने करना बेटा। मैं देखता हूं ना तुसी कमेंट नहीं करते बिल्कुल भी, यार आंसर तो करो। कुछ क्वेश्चन मैं करवा रहा हूं, कुछ क्वेश्चन थोड़ा मैं होमवर्क दे रहा, कमेंट सैक्शन के आंसर होने चाहिए ने थोड़े। होमवर्क तुसी तुहाडा है, ये तुसी करना, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन भी देख लो, ये भी तुहाडा होमवर्क है, बिल्कुल सिंपल जिहा क्वेश्चन जी। तुसी वीडियो नूं पॉज करके क्वेश्चन पढ़ सकते हो, कमेंट सैक्शन च तुसी आंसर करना, ठीक है। और एक होर क्वेश्चन ये भी तुहाडा होमवर्क है, इसका भी तुसी आंसर करना है। तो डेली बेसिस से इदा ही करिया करांगे बेटा, कि कुछ क्वेश्चन मैं कराऊंगा थानू, कुछ क्वेश्चन तुसी करवाओ करो, ठीक है ना। बाकी अगर थोड़े बेसिक थोड़े वीक ने तो यूट्यूब तो भी तुसी पढ़ सकते हो साडे कोलों, साडे कोलों पीपीएससी कोऑपरेटिव इंस्पैक्टर दे असीं 75 डेज का फ्री क्रैश कोर्स चलाया सीगा, सॉरी फुल कोर्स चलाया सीगा। हुण तुहानू इसकी प्लेलिस्ट नहीं मिलेगी, प्लेलिस्ट लई तुसी इदा कर सकते हो कि साडी ऐप डाउनलोड कर लो पंजाब सक्सैस मंत्रा, उहदे विच तुहानू सारे दे सारे एमसीक्यू मिल जाए, सारे दे सारे क्लासेस जिहड़ियां मिल जाणगियां। ऑलमोस्ट आई थिंक 67 क्लासेस ने, सारी क्लासेस मिल जाणगियां, ठीक है। अगर तुसी मान लो पीसीएस की तैयारी करना चाहते हो तो उसके लिए फाउंडेशनल कोर्स बिल्कुल फ्री है जी, 50 लैक्चर पूरी की पूरी एनसीईआरटी कवर्स ने 6th लैके 10th क्लास तक, ठीक है ना। साडे यूट्यूब चैनल पर तुहानू प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी देखने मिल जाएंगे डेली 10:15 बजे, ये क्लास जरूर लगानी सारे ने, ठीक है, करंट अफेयर की क्लास होंगी है, ठीक है। अगर तुहानू गाइडेंस की भी लोड है, मतलब तुसी खुद पढ़ना पढ़ते सकते हैं, पढ़ते हर कोई सकता है बेसिकली, अगर तुहानू गाइडेंस की लोड है बेटा तो उसके वास्ते साडा देखो बैचेस भी चल रहे हैं। कॉम्बो बैच 2 स्टार्ट हो चुका है 27 जून तो तुसी ये बैच ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। 3500 रुपये फीस है, बड़ी घट फीस है। अगर सिर्फ मैथ दे विच तुहानू प्रॉब्लम है तो मैथ का कोर्स भी है साडे कोल, तुसी साडी ऐप डाउनलोड करो पंजाब सक्सैस मंत्रा, तुहानू उहदे विच बैच भी मिल जूगा जिहदे विच पूरा डिटेल वाइज कराया होया, ठीक है, क्लियर। इस तों इलावा अगर तुसी सिर्फ प्रैक्टिस प्रैक्टिस करनी है, सिर्फ एमसीक्यूज चाहिए ने, तो साडे कोल 10,000 एमसीक्यूज की एक सीरीज भी है, 999 इस दी कॉस्ट है। ये सू 10,000 क्वेश्चन मिलेंगे और 7,100 क्वेश्चन जोड़े ने ऑलरेडी अपलोड हो चुके हैं। ये जो मैं थोड़ा क्वेश्चन करवा रहे हैं दे आर ऑलसो पार्ट ऑफ 10,000 एमसीक्यू सीरीज, ठीक है। और अगर तुम पीसीएस की तैयारी करना चाहते हो तो ओबियसली बिना सेल्फ स्टडी तो बहुत औखा है, तो वह वास्ते भी साढ़ा एक रिकॉर्डेड कोर्स है जिसकी फीस 25,000 रुपई है। बाकी अगर थोड़ा वधिया लग रही है क्लासिस तो क्लासिस नू शेयर जरूर करो बेटा, लाइक जरूर करो, और अगर तुम भी चाहते हो कि क्लासिस लाइव हो तो कमेंट सैक्शन के लिख जरूर देना ताकि थोड़ा भी वोटिंग हो जाए एक बार, ठीक है। बाकी नैक्सट क्लास मिलेंगे नैक्सट क्वेश्चन के नाल, तद तक लिए थैंक यू वेरी मच।